क्या आपको भी सर्दी खांसी है और छाती में कफ जमा हुआ है, बलगम जमा हुआ है? इस तरह की खांसी हो, चाहे बच्चे हों चाहे बड़े हों, सभी के लिए आज मैं एक देसी नुस्खा लेके आई हूँ। बहुत ही कारगर है, बहुत ही असरदायक है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इंस्टेंट रिलीफ देती है। ये देखिए, बच्चों को भी ये पसंद आते हैं, तो बच्चों को खिलाएं। तो आज इस औषधि को हम बनाएंगे दालचीनी से। जी हाँ, ये दालचीनी है। देख सकते हैं दालचीनी, ये पेड़ के जो छाल होते हैं ना, उससे ये मिलते हैं। और जो भी दालचीनी आप ले रहे हैं, अगर पुरानी दालचीनी है आपके पास घर में रखी हुई है, तो आप उसे अच्छे से तवे पे रोस्ट कर लें बिना चिकनाई के। और फिर क्या हल्के से गर्म हो जाता है, तो गर्म होने के बाद वो अच्छे से, जो भी अगर पुराना है तो सब उसमें जो बैक्टीरियल है वो मर जाते हैं और ये थोड़ा से अच्छे से कड़क हो जाते हैं। जो मोटा पार्ट होता है ना, वो आप इसे निकाल दें। जो पतले पतले हैं वो रखें। क्यों? क्योंकि इसे हमें ग्राइंड करना है। तो ग्राइंड करने से पहले इसे हम पहले रोस्ट करेंगे तवे पे। इसका मैं फ़ायदे आपको बता देती हूँ। दालचीनी बहुत ही फ़ायदा करता है कफ और कोल्ड में, बलगम में। अगर जिन्हें ज़्यादा बलगम है, नहीं निकल रही है, तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एंटी बैक्टीरियल और एंटी फंगल इसमें मौजूद होते हैं। लेकिन एक खास बात याद रखिएगा, दालचीनी को एक सही मात्रा में लेंगे तो फ़ायदा करेगा, ज़्यादा लेंगे तो नुकसान करेगा। तो देखिए, इस तरह से मैंने गैस का फ्लेम ऑन कर दिया और इसे अच्छे से मीडियम फ्लेम पे इसे अच्छी तरह से रोस्ट कर ले रही हूँ। रोस्ट करने से गर्म हो जाएंगे, थोड़े से कड़क हो जाएंगे और अच्छे से ग्राइंड भी हो जाएंगे। तो बस 1 मिनट के लिए, 1 से 2 मिनट के लिए इसे अच्छी तरह से हम रोस्ट कर लेते हैं। देखिए, अच्छी तरह से रोस्ट हो गए हैं। इसे हम थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। ये जब ठंडे हो जाए तो इस तरह से हाथों की सहायता से इसे छोटे छोटे टुकड़ों में इसे तोड़ ले, ताकि हमें ग्राइंड करने में, मिक्सर ग्राइंड करने में आसानी हो। जैसे मैंने बताया कि दालचीनी में एंटी बैक्टीरियल और एंटी फंगल इसमें तत्व होते हैं। दालचीनी बहुत सारी चीज़ों में फ़ायदे करते हैं, लेकिन अधिक मात्रा में अगर यूज़ करेंगे तो उसमें बहुत ही शरीर को नुकसान देती है। ये अस्थमा में भी बहुत अच्छा उपयोग होती है। साथ में आपके कोलेस्ट्रॉल को भी ये कम करती है। तो देखिए, छोटे छोटे हमने इसे तोड़ लिया है ताकि अच्छे से ये ग्राइंड हो जाए। चलिए, इसे अब हम ग्राइंड करते हैं। तो मिक्सर ग्राइंडर में हम इसे डाल लेते हैं। देखिए, इसे मिक्सर ग्राइंडर में हमने इसे डाल लिया है। अब इसे हम पल्स मोड में, शुरू के पल्स मोड में इसे हम ग्राइंड करेंगे 2 से 3। उसके बाद लगातार ग्राइंड करेंगे। बिल्कुल बारीक इसे हमें पाउडर बनाना है, ताकि अच्छे से इसे बच्चे या बड़ों या बूढ़े जो भी हैं वो इसे अच्छे से खा सके। देखिए, अच्छे से मैंने ग्राइंड कर लिया। इसे छानने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। अच्छी क्वालिटी की मिक्सर ग्राइंडर तो बहुत ही आसानी से बिल्कुल पाउडर बन जाता है। नहीं तो आप इसे अच्छे से छान लें, जो और एक्स्ट्रा बच जाता है तो फिर उसे ग्राइंड कर लें। तो चलिए, इसे मैं एक कांच की बोतल में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। इस तरह से कांच की बोतल में ही ट्रांसफ़र करें, ज़्यादा सेफ रहता है। साफ़ कोई, इसे हम सभी को यहाँ पे डाल ले रहे हैं और इसे स्टोर कर ले। अब लेना कितना है? अगर आपका बच्चा छोटा है 7 या 8 साल का, तो आप 1/4 से कम यहाँ पे लें। साथ में चुटकी भर सेंधा आपको नमक लेना है। जी हाँ, सेंधा नमक, नॉर्मल नमक बिल्कुल भी नहीं लेना, सेंधा नमक लेना है। जिस क्वांटिटी में मैं ले रही हूँ, आप देख सकते हैं, खाने वाले चम्मच से मैं ले रही हूँ, उतना ही आपको लेना, उससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं लेना है। और साथ में आधी चम्मच यहाँ पर हम शहद लेंगे। बस ये 3 चीज़ आपको लगेगी और इसे यहाँ पे आपको मिक्स कर देना है। अगर उससे भी छोटा बच्चा है या 3 या 4 साल का, तो आपको इसका भी आधा लेना है। जी हाँ, कम क्वांटिटी में लेनी है, ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं लेनी है। बहुत लोग को एलर्जी भी इससे हो जाती है। तो देखिए, बच्चे यहाँ पे खांस रहे हैं, तो मैं इसे ये वाला, देखिए इस तरह की खांसी हो ना, लग रहा है ना कि कफ जमा हुआ छाती में, बलगम है, तो इस तरह में बहुत ही कामगार देती है। एंटीऑक्सीडेंट होती है इसमें दोस्तों, एंटी फंगल होते हैं। ये इम्यूनिटी को आपको बूस्ट करती है दालचीनी। तो जिन्हें सर्दी खांसी है, तो इम्यूनिटी जब बूस्ट होगी तो सर्दी खांसी नेचुरली गायब हो जाएगी। मीठा मीठा लगा? टेस्टी लग रहा है? टेस्टी नहीं लग रहा है? ठीक है, इसे खा लोगे तो जल्दी से ठीक हो जाओगे। थोड़ा सा बेटा, थोड़ा सा बस। जीभ से ये करो बेटा।